मेरा देख के टाइम बढ़िया होई खराब रैन की गड़ियां रह मैं थूक के कहना चाटू साले कुत्तो तारी तरियां मिल जा जने खने न थाईलैंड का वीजा थोड़ी हूँ जो हर किसे न अच्छा लगू रह मैं पीसा थोड़ी हूँ मतलब ये एक 1755 का ECM था, इसमें MCU ख़राब था, वो चेंज कर दिए। देखो ECM अभी चालू हो गया, ये अभी इंजन स्टार्ट करेंगे। ये 4 इंजेक्टर फायर हो रहे, ये रिपेयर हो गया। अगर आपके पास भी कोई ऐसा प्रॉब्लम आता है तो कांटेक्ट करो गोल्डन इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑल टाइप्स ऑफ ECM रिपेयरिंग।